गाइज़ आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। और गाइज़ आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि अगर आपके पास एक रेडमी का फ़ोन है, आपके पास एक एमआई का फ़ोन है, चाहे वो कोई सा भी मॉडल हो, तो उसमें अगर आपके फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, आप यहाँ पे आपके फ़ोन में साउंड जो है वो बिल्कुल भी बज नहीं रहा है। जब भी आप यूट्यूब में वीडियो देखते हैं तो वहाँ पे साउंड नहीं बजता है। और यहाँ पे दोस्तों जब भी आपके फ़ोन में कोई भी कॉल करता है तो आपके फ़ोन में साउंड नहीं बजता है। तो गाइज़ आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। इसका सॉल्यूशन मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिए। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों कभी कभी इस तरीके से प्रॉब्लम आ जाता है, तो इसको फिक्स करने के लिए आपको सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में दोस्तों सेटिंग पे क्लिक करना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको अबाउट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको अपना सिस्टम अपडेट यहाँ पे रखना है। कभी कभी ऐसा प्रॉब्लम होता है कि आप जो है अपने फ़ोन में अपडेट नहीं करते हैं, तो इस तरीके से बग्स यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। तो आपको दोस्तों अपने फ़ोन को हमेशा अप टू डेट रखना है। यहाँ पे अगर अपडेट का ऑप्शन आता है तो आप जो है अपडेट कर लीजिए। बट दोस्तों आपने अपडेट भी कर रखा है फिर भी ये प्रॉब्लम आ रही है, तो हो सकता है आपके फ़ोन के हार्डवेयर में कोई भी प्रॉब्लम हो। तो आप जो है अपने फ़ोन को एक बार रिबूट कर लीजिए, यानी कि रिस्टार्ट कर लीजिए। ये तो गाइज़ ये ऐसा करने से क्या होगा कि आपके फ़ोन के हार्डवेयर में अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है, सॉफ्टवेयर में कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो वो गाइज़ यहाँ पे रीसेंट हो जाता है। तो आप जो है अपने फ़ोन को रीसेंट करके देख लीजिए, फिर आपको ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो इस तरीके से आप सभी लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।